बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात को सोने को हम इंग्लिश में स्लीप कहते हैं। जमाई लेने को हम इंग्लिश में यॉन कहते हैं। खर्राटे लेने को इंग्लिश में स्नोर कहते हैं। ख्वाब देखने को इंग्लिश में ड्रीम कहते हैं। डरावना ख्वाब देखने को इंग्लिश में नाइटमेयर कहते हैं। कल रात मैंने एक डरावना ख्वाब देखा। I had a nightmare last night. Thanks for watching.